ये देखो भाई, ये छोटा डॉगी अपने बहन साथ जा रहा होता है भाई। ये पीछे से मोटा आदमी आता है, इसकी बहन को छीन लेता है। और भाई ये देखो भाई, इसके पीछे पीछे जाता है छोटा सा भाई इसका साइकिल से। भाई देखो कैसे रो रहा है। ये देखो भाई, छोटी सी साइकिल चला रहा है भाई। इसकी फोटो देख के खूब रो रहा है। बाद में ये भाई अखबार में छपवाता है कि मेरी बहन मिसिंग हो गई है, किसी ने किडनैप कर लिया है। ये देखो भाई, अंकल से पूछता है, अंकल इसको मारने लगते हैं। देखो कैसे लात मारी भाई। ये इनसे भी पूछता है। ये देखो भाई, ये भी मना कर देते हैं। ये देखो भाई कैसे ये रो रहा है। फिर ये एक और अंकल से पूछता है, ये भी मना कर देते हैं। फिर ये आंटी से पूछता है एक। फिर आंटी कहते हैं मुझे भी नहीं मालूम है। ये देखो भाई, ये कैसे मोटा आदमी इसके बहन को लेके पानी में फेंक देता है। फिर ये देखो भाई, ये बहन इसकी तैरने लगती है भाई। इसको तैरना आता है। जब तक ये भाई, इसका भाई भी देख लेता है कि मेरी बहन पानी में डूब रही है। ये देखो भाई, ये भी कूद जाता है साथ में। ये देखो भाई, ये अपने बहन को बचा लेता है। फिर ये देखो भाई, ये पानी के बाहर आ जाते हैं दोनों।